অল ইন্ডিয়া কেমিস্ট ও ড্রাগিস্ট অ্যাসোসিয়েশনের সাধারণ সভা অল ত্রিপুরা কেমিস্ট অ্যান্ড ড্রাগিস্ট অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আজ একটি বেসরকারি হোটেলে জেনারেল মিটিং অনুষ্ঠিত হয় উপস্থিত ছিলেন মাতাবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক অভিষেক দেব রায় সহ অন্যান্যরা ছিলেন বহিরাজ্য থেকে আগত রাষ্ট্রীয় নেতৃত্বরা নিয়ম অনুযায়ী প্রতি বছর এই সাধারণ সভা হয়ে থাকে সাংগঠনিকভাবে আগামী দিনে কিভাবে কাজ করবে। মানুষের কাছে দিক থেকে সুবিধাগুলো কিভাবে পৌঁছে দেওয়া যাবে এ নিয়ে বিস্তারিত আলোচনা হয় এই সভায় এই সংগঠনের একজন সদস্য ও অতিথি হিসেবেই এদিন বিধায়ক অভিষেক দেবরায় উপস্থিত ছিলেন বলে জানান তিনি এ নিয়ে তিনি আরো বললেন दवा व्यापारियों की संगठन है और आज हमारे पूरे ट्रेड में ऑनलाइन सेल ऑफ मेडिसिन ऑनलाइन सेल ऑफ मेडिसिन और डीप डिस्काउंट जो चल रहा है और तीसरा जो करोना के टाइम में 220 एक नोटिफिकेशन गवर्नमेंट में जारी किया उसका फायदा लेके आज भोजन देने वाले कुछ लोग दवा में आ गए और इसके वजह से आज हमारे देश में कुरियर सबस्टैंडर दवा का वाहन हो रहा है ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है ये तीनों चीज को रोकने के लिए और समझाने के लिए हम आए और हमने केंद्र सरकार से इसकी मांगनी डिमांड किया है कि इसको एवोलिट किया जाए जल्दी वरना ऑल इंडिया के साढ़े बारह लाख लोग एक्शन प्लान में जाएंगे आंदोलन करेंगे और आज हमारे सभी मेंबर को ये इसकी जानकारी इस एजीएम में दी जाएगी सर आप जो बोल रहे हैं कि कुरियर सर्विस में दवाई भेज रहे हैं उसके कारण कौन सी कौन सी जगह पर दिक्कत सबसे ज़्यादा हो रहा है ये जो है ऑनलाइन सेल ऑफ मेडिसिन में आज या जोमोटो या स्विगी या ब्लिंकिट ये जो बम्बई जो मेट्रोज है हमारे खास करके बम्बई है कलकत्ता है हमारी गुवाहाटी है जो आपकी अगरतला है जो भी हमारी कैपिटल है यहाँ बड़े पैमाने पे ये हो रहा है जिसके आम आदमी के हेल्थ को नुकसान पहुँच रहा है और लास्ट वीक में ऑल इंडिया ने हमारे कंसर्न कंट्रोल ऑफ इंडिया कुछ वाणिज्य मंत्रालय की कुछ सेक्रेटरी से हमने बात करके ये बातें उनके सामने रखी है अगर ये नहीं बंद होगा तो आम आदमी की हेल्थ को नुकसान पहुंचेगा सर इसके कारण तो देखा जाए कि आने वाले पीढ़ी जो युवा है जो आगे आने जो दवाई के लेके पढ़ाई कर रहा है फार्मासिस्ट पढ़ाई कर रहे है उनको भी तो उनके ऊपर भी तो बोझा पड़ रहे हैं ना देखिए वो इससे क्या हो रहा है कि पूरे आम आदमी आज तुमको मालूम है कि भारत में हमारी जितनी भी पॉपुलेशन है इसमें तो सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट युवा युवा है और ये जो वाहन होने से कुछ नौकेटिक या कुछ सब्सेंडर इनको अवेलेबल हो गया जिसका जो परिणाम है वो हमारे फार्मेसी के ऊपर हो रहा है और ये ट्रेड में जितने लोग नए भी आ रहे हैं इनको भी नुकसान पहुंच रहा है और उनको दुकानें बंद करने की भी नौबत आ रही है थैंक यूनिस्ट एसोसिएशन साधारण सभा हो এটা নিয়ম অনুবর্তী দেওয়া অনুযায়ী এই এটা হয়ে থাকে আমিও একজন ওষুধের ব্যবসায়ী আমারও ওষুধের দোকান আছে বলছেন তো আমিও তার একটা অঙ্গ তো তাই আমার এখানে আসা এবং অতিথি হিসেবে এখানে এসেছি তো এখানে প্রতি বছর আমাদের এটা হয় তারপর আমাদের কমিটিগুলো এখানে ফর্মেশান হয় তারপর আমার এই যে সাংগঠনিক যে কর্মসূচি আগামী কী থাকবে কীভাবে এটা নোবেল কজ কেমিস্ট ভাই যারা আছে তাদের সুবিধা অসুবিধাগুলো আলোচনা করা এবং সেগুলোকে কীভাবে প্রশমন করা যায় এবং কিভাবে আমরা সরকার প্লাস সাধারণ মানুষকে আরও বেশি পরিমাণে আমরা তৃণমূল পর্যন্ত মানুষকে পরিষেবা দিতে পারবো এই সমস্ত বিষয় নিয়ে আলোচনা করে এবং সর্বভারতীয় সভাপতি সিন্ধে সাহেব এখানে এসছেন এবং আমাদের সংগঠনের যারা যারা উপর থেকে নিচ পর্যন্ত সমস্ত স্তরের সঙ্গে সবাই এখানে উপস্থিত আছেন এবং ত্রিপুরা রাজ্যের সেক্রেটারি সভাপতি সবাই এখানে উপস্থিত আছেন তো আজকে সারাদিন ব্যাপী এই প্রোগ্রাম চলবে তারপর রাত্রেবেলাও আমাদের সারা অল ইন্ডিয়ার যে প্রোগ্রামটা আছে সেটাও হবে বোলো টাওয়ারে তো এটাই আমাদের মূলত আজকে এই প্রস্তুতি